मैं बंदाए आसी हूँ, मैं बंदाए आसी हूँ, मैं बंदाए आसी हूँ, खताकार मौला, लेकिन तेरी रहमत का, लेकिन तेरी रहमत का तलबगार, जड़ा जड़ा तलबगार हाथ बुलंद करे, तलबगार मौला, मैं बंदाए आसी हूँ, मैं बंदाए आसी हूँ, खताकार मौला, लेकिन तेरी रहमत का, लेकिन तेरी रहमत का तलबगार मौला, मैं बंदाए आसी हूँ। वाबस्ता है उम्मीद मेरी तेरे करम से, वाबस्ता है उम्मीद मेरी तेरे करम से। अपने दोनों हाथ उठा के कहें, वाबस्ता है उम्मीद मेरी तेरे करम से, तेरा हूँ फकत तेरा, तेरा हूँ फकत तेरा, परस्तार मौला, मैं बंदाए आसी हूँ, मैं बंदाए आसी हूँ, एक तेरा इशारा हो। कभी हमारे कहने के बगैर भी सुभान अल्लाह कह लिया करो यार। एक तेरा इशारा हो, मैं अभी देखता हूँ सुभान अल्लाह कहता है, मैं लाइन पढ़ के जब इशारा आपकी तरफ करूँ पता लगना चाहिए कि एक तेरा इशारा हो और आसान हो मुश्किल, एक तेरा इशारा हो और आसान, उठाए अपने हाथ, एक तेरा इशारा हो और आसान हो मुश्किल, एक लहर उठे और मैं उस पार हूँ मौला, एक लहर उठे और मैं उस पार हूँ मौला, मैं बंदाए आसी हूँ, मैं बंदाए आसी हूँ, बाहें के उजाले मुझे क्या सुझाए, बाहें के उजाले मुझे क्या राह सुझाए, अंदर के अंधेरों में गिरफ्तार हूँ मौला, अंदर के अंधेरों में गिरफ्तार हूँ मौला, लेकिन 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 तेरी रहा
रहमत का तलबगार हूँ मौला, मैं बंदाए आसी हूँ, मैं बंदाए आसी हूँ। और ये दुआ है, फिर तू मेरे ईमान को तवानाई अता करे, फिर तू मेरे ईमान को तवानाई अता करे। बरसों नहीं सदियों से मैं बीमार हूँ मौला, बरसों नहीं सदियों से मैं बीमार हूँ मौला, लेकिन तेरी रहमत का तलबगार हूँ